नहीं होना। हम्म। हाँ। क्या नाम आपका? हितेश। क्या दिक्कत हो रही थी? खांसी। कितने दिन से? 4 4 दिन से हो रही थी। कैसी खांसी आ रही थी? कंटिन्यू। कंटिन्यू आ रही थी। तो दवाई कितने खाई आपने 4 दिन में? बहुत ज्यादा। बहुत ज्यादा दवाई खा ली। कहाँ से खाई? रोहतक भिवानी। रोहतक और भिवानी से। कैसी दवाई? अंग्रेजी दवाई खाई या देसी दवाई? अंग्रेजी। अंग्रेजी दवाई खाई थी। और अब कितनी देर में ठीक हो गया आप? 4 मिनट। 4 मिनट में। कौन सी दवाई खाई थी अब? होम्योपैथिक। कहाँ से? चरखी दादरी। चरखी दादरी से। मेरा नाम पता है? डॉक्टर प्रदीप बेटा। डॉक्टर प्रदीप क्या नाम है मेरा? डॉक्टर प्रदीप। ठीक है। 4 मिनट में ठीक हो गया ना? अब मजा आ गया होम्योपैथी का। हाँ? गोली मीठी थी कड़वी थी? मिट्टी। मीठी गोली थी। ठीक है।